हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो गाइस आज हम R600 का गैस चार्जिंग कर रहे हैं। तो हमारा फ्रेशर जीरो पे है, -0 पे, और इसकी हीटिंग भी अच्छे से आ रही है, मतलब बढ़िया हीटिंग हो रहा है, कंडेंसर भी। और इसकी रिटर्न पाइप में बर्फ़ क्यों जम रहा है, आप मेरे को जल्दी से कमेंट करके बताओ, ताकि आपको भी अगर नहीं पता हो तो मैं सॉल्यूशन बता सकूं। आप जल्दी से कमेंट करके बताओ कि रिटर्न पाइप पे बर्फ़ क्यों जम रही है।